हेलो एवरीवन, राधे राधे। तो आज की सुबह पूजा से शुरुआत तो मैं छत पे चली गई लाने फ्लावर, लेकिन बहुत कम फूल खिले थे। और ये घर का तुलसी पौधा मैं घर में भी लगा के रखी हूँ ताकि हमारा जो है वो एक भी दिन गैप नहीं हो दीप जलाने में, क्योंकि कभी कभी होती है ना वो तेज़ हवा चलती है, बारिश हो गई तो हम लोग नहीं दीप जला पाते हैं। तो मैंने एक पूजा रूम में भी लगा रखा है। ये मेरा प्यारा सा पूजा रूम। और आज शुक्रवार था तो मैं स्पेशल पूजा करती हूँ जहाँ पे हल्दी से लेप लगाती हूँ पूरे तुलसी चौड़ा को। तुलसी थोड़ा सा वो सूख गया था तो उसको मैंने हल्का सा रिमूव करके और अच्छे से आज पूजा की है। और ये तुलसी पत्ते का प्रसाद तो ज़रूर आप लोग भी ले। और आप लोग बताएं कैसा मेरा ब्लॉग लगता है। बाय बाय।